नमस्कार दोस्तों, जीएस की मोबाइल रिपेयरिंग में आपका स्वागत है। अब देखते हैं ये की आईटेल का मोबाइल है, कीपैड है, मगर इसका स्टार ही काम नहीं करता है। तो इसका स्टार ठीक करते हैं तब लॉक खुलेगा इसका। इसमें काफ़ी बटन काम करते हैं, 1 भी करता है, 2 भी करते हैं, 3 भी करता है, 5 भी करता है। देखते हैं कौन कौन बटन इसका ख़राब है, थोड़ा ठीक करते हैं। तो मोबाइल को करते हैं ओपन। तो इसके लिए हमें इसका पैनल करना पड़ेगा। देखते हैं ऑन करके काम करता है नहीं करता है। कि समस्या अंदर से है, यहीं पर है। इसका 7 भी काम नहीं कर रहा है। तो 7 की वेट 8 तो कर रहा है, 9 भी कर रहा है। स्टार अच्छा, ये 7 और स्टार काम नहीं कर रहा है इसमें। तो इसको देखते हैं अंदर से क्या समस्या है इसमें। अंदर से तो कर भी रहा है ये 7 स्टार। तो इसकी थोड़ा इसकी सफाई करना पड़ेगी। हम इसको थोड़ा सा थिनर से साफ कर देते हैं। करने लगा। उसके सारे बटन काम करने लग गए। तो मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं आपको एक नए वीडियो के साथ। तो इसको लॉक भी खुलने लगे। 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0 हो गया। ओके।